चलो देखते हैं कौन सी मुल्क की ट्रेन पटरी से उतरकर तबाह हो जाएगी। मुझे लगता है इंडिया की ट्रेन पटरी से उतरकर तबाह हो जाएगी। इसे देखने से पहले अगर आपको ये फोटो अच्छी लगी वीडियो को एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ऐसा नहीं करेगा तो सच्चा मुसलमान नहीं होगा। आप हिंदू या मुसलमान कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। लास्ट में तो सच में इंडिया की ट्रेन पटरी से उतरकर तबाह हो गई।